बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हमारे YouTube चैनल इन्फो टेक्नो वर्ल्ड में खुश आमदीद। दोस्तों, आज की इस ट्यूटोरियल वीडियो में मैं आपके साथ टाइपिंग टेस्ट के हवाले से दो सॉफ्टवेयर आपके साथ शेयर कर रहा हूं, जिनमें पहला सॉफ्टवेयर है उर्दू टाइपिंग टेस्ट का और दूसरा सॉफ्टवेयर है सिंधी टाइपिंग टेस्ट का। दोस्तों, कई सिंधी दोस्तों ने मुझे कमेंट किए, मैसेज किए कि पाकिस्तान टेस्टिंग सर्विस PTS सिंध पुलिस IT कैडर डिपार्टमेंट के लिए स्किल टेस्ट यानी कि सिंधी टाइपिंग टेस्ट किस तरह से लेता है और कौन सी वेबसाइट से लिया जाता है। तो दोस्तों, पाकिस्तान टेस्टिंग सर्विसेज PTS सिंध पुलिस IT कैडर डिपार्टमेंट के लिए किस तरह से टेस्ट लेता है और कौन सी वेबसाइट से लेता है, वो भी सॉफ्टवेयर मैं आपको इस वीडियो में शेयर करने जा रहा हूँ। और दोस्तों, बहुत सारे दोस्तों ने मुझे मैसेजेस किए, कमेंट्स किए उर्दू सॉफ्टवेयर के हवाले से कि जब भी वो 10 फास्ट फिंगर्स में उर्दू टाइप करते हैं तो इंग्लिश टाइप होने लगती है। तो उन दोस्तों के लिए भी मैं एक उर्दू का ऑनलाइन सॉफ्टवेयर लाया हूं और वो सॉफ्टवेयर आपके साथ शेयर कर रहा हूं, ताकि वो दोस्त उर्दू की टाइपिंग टेस्ट की अच्छे से अच्छी तैयारी कर सकें और अपनी उर्दू की टाइपिंग की स्पीड में इजाफा कर सकें। दोस्तों, इस वीडियो से पहले मैंने दो टाइपिंग टेस्ट के हवाले से वीडियो बना के अपलोड की थी, एक टाइपिंग मास्टर 10 के हवाले से और दूसरी 10 फास्ट फिंगर्स के हवाले से। अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखी तो उनकी लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप उन वीडियो को भी ज़रूर देखिएगा। दोस्तों, इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कीजिएगा, ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो का आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच सके। दोस्तों, इस वीडियो को शुरू से आखिर तक ज़रूर देखिएगा। तो चलिए आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले हमारे YouTube चैनल इन्फो टेक्नो वर्ल्ड को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। शुक्रिया। वेलकम बैक। दोस्तों, आपने अपने PC पर आना है और PC के गूगल ब्राउज़र पर आना है। गूगल ब्राउज़र के सर्च बार में आपने टाइप करना है इन्फो टेक्नो वर्ल्ड और एंटर की प्रेस करना है। दोस्तों, जैसे ही आप एंटर की प्रेस करते हैं तो यहाँ पर आपने नीचे आना है और यहाँ पर देखेंगे तो इन्फो टेक्नो वर्ल्ड, इस वेबसाइट पे आपने क्लिक करना है। तो आपके सामने इस तरह की एक वेबसाइट ओपन हो जाएगी, जिसका नाम है ITW इन्फो टेक्नो वर्ल्ड के नाम से आपके सामने इस तरह से वेबसाइट ओपन हो जाएगी। इस वेबसाइट का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहां से आप इजीली इस वेबसाइट को ओपन कर सकते हो। इस वेबसाइट में आपने नीचे आना है, नीचे की तरफ, और यहाँ पर आप देखेंगे तो फ्री उर्दू टाइपिंग टेस्ट सॉफ्टवेयर ऑल इन वन, यहाँ पर आपने क्लिक करना है। टाइटल पे क्लिक करें या पिक्चर पे क्लिक करें, दोनों में से किसी पर भी आप क्लिक कर सकते हो। और उसके बाद आपने नीचे आना है और यहाँ पर क्लिक हियर पे क्लिक करना है आपने। तो दोस्तों, आपके सामने उर्दू टाइपिंग टेस्ट का एक सॉफ्टवेयर आपके सामने ओपन हो जाएगा, जिसका इंटरफेस इस तरह से होगा। दोस्तों, अगर आपको 10 फास्ट फिंगर्स उर्दू टाइपिंग सॉफ्टवेयर में उर्दू कीबोर्ड की प्रॉब्लम आ रही है तो आप ये वाला उर्दू ऑनलाइन सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल करें, जो कि बिल्कुल इजी है। इस सॉफ्टवेयर में कोई भी लैंग्वेज प्रॉब्लम नहीं है, सेम 10 फास्ट फिंगर्स की तरह है। इसका तरीका, इसका यूजेज मैं आपको बता देता हूँ। दोस्तों, इस ऑनलाइन टाइपिंग सॉफ्टवेयर से आप अपने उर्दू की टाइपिंग की रफ्तार बढ़ा सकते हो और अच्छे से अच्छी प्रैक्टिस कर सकते हो अपने घर पर। तो दोस्तों, जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं, इस सॉफ्टवेयर में 1 मिनट्स का हमें टाइम दिया गया है और नीचे उर्दू कीबोर्ड का लेआउट भी दिया गया है। दोस्तों, सबसे ऊपर आपने सिलेक्ट योर लैंग्वेज, अपने कीबोर्ड की लैंग्वेज सिलेक्ट करनी है। यहाँ पे आपको और भी बहुत सारी लैंग्वेजेस मिलती हैं।
जैसा कि यहाँ पे अरबिक है और नीचे यहाँ पे फारसी। तो यहाँ से हम नीचे जाएंगे और उर्दू सिलेक्ट करेंगे अपने कीबोर्ड टाइप करने के लिए। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो नोट इफ योर कंप्यूटर कीबोर्ड इज नॉट इन उर्दू यू कैन एक्टिवेट द वर्चुअल कीबोर्ड बाय चेकिंग द रेड बॉक्स बेलो। तो यहाँ पे नीचे देखेंगे, यहाँ पे रेड बॉक्स है, यहाँ पे आप चेक करेंगे तो आपका ये वाला कीबोर्ड जो है उर्दू में हो जाएगा। आप चाहें तो माउस से भी क्लिक करके उर्दू टाइप कर सकते हैं और अपने कीबोर्ड से भी उर्दू टाइप कर सकते हैं। नीचे अगर आप देखेंगे तो आप अपने कीबोर्ड का लेआउट चेंज कर सकते हैं। तो यहाँ से बहुत सारे लेआउट हैं, आप कोई सा भी सिलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ से मैं सिलेक्ट करता हूँ उर्दू CRULP फोनेटिक और यहाँ से आप टाइप करना शुरू करेंगे। दोस्तों टाइपिंग कंप्लीट होने के बाद यहाँ पर आपको आपकी टाइपिंग की स्पीड दिखाई जाती है। यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो मेरी उर्दू की टाइपिंग स्पीड 43 वर्ड्स पर मिनट बनी और एक्यूरेसी 95%। करेक्ट वर्ड्स जो है मेरे 31 है और रॉन्ग वर्ड्स 2 है। तो यहाँ पे आपकी स्पीड जो है वो दिखाई जाती है। तो इस तरह से आप इस सॉफ्टवेयर में अपने उर्दू टाइपिंग की टेस्ट अच्छे तरीके से कर सकते हैं, अच्छी प्रैक्टिस कर सकते हैं अपनी टेस्ट की तैयारी के लिए। दोस्तों अब बात करते हैं सिंधी टाइपिंग टेस्ट की। सिंधी टाइपिंग टेस्ट के हवाले से बात करते हैं। पाकिस्तान टेस्टिंग सर्विस सिंध पुलिस IT कैडर डिपार्टमेंट के लिए जिस सॉफ्टवेयर से सिंधी टाइपिंग टेस्ट लेता है उस सॉफ्टवेयर में जाने के लिए आपको इसी वेबसाइट पे आना है, इन्फो टेक्नो वर्ल्ड की वेबसाइट पे। इस वेबसाइट का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यहाँ से आपने होम पर आना है। होम पे क्लिक करने के बाद सबसे पहला जो सॉफ्टवेयर है यहाँ पर सिंधी टाइपिंग, चाहे तो आप टाइटल पे क्लिक करें या तो आप इमेज पे क्लिक करें। यहाँ पे हम टाइटल पे क्लिक करते हैं। दोस्तों टाइटल पे क्लिक करने के बाद नीचे आएंगे। यहाँ पे आपको सिंधी कीबोर्ड का लेआउट भी दिया गया है और नीचे यहाँ पे आप क्लिक हेयर पर क्लिक करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पे आप देखेंगे तो ये सिंधी टाइपिंग टेस्ट की वेबसाइट है जिसका नाम है राब्तो टाइपिंग ऑनलाइन लेसन। दोस्तों PTS जो है सिंध पुलिस IT कैडर डिपार्टमेंट के लिए जिस सॉफ्टवेयर से सिंधी टाइपिंग टेस्ट लेता है वो यही सॉफ्टवेयर है। दोस्तों इस वेबसाइट पे लेफ्ट साइड पे आपको बहुत सारे पैराग्राफ, सबक, लेसन्स दिए गए हैं। कोई सा भी लेसन्स सिलेक्ट करके आप अपनी सिंधी की टाइपिंग की स्पीड में इजाफा कर सकते हैं, प्रैक्टिस कर सकते हैं घर पे बैठकर। जो दोस्त, जो भाई जो सिंधी टाइपिंग टेस्ट सिंधी में देना चाह रहे हैं वो इस वेबसाइट पे आके और प्रैक्टिस करें, इंशाल्लाह ज़रूर कामयाबी मिलेगी। दोस्तों यहाँ से आप अपनी सिंधी की टाइपिंग स्टार्ट करेंगे। दोस्तों सिंधी टाइपिंग कंप्लीट होने के बाद आपकी जो सिंधी की टाइपिंग की स्पीड है वो यहाँ पर
शो की जाएगी। दोस्तों इस वेबसाइट में आपको और भी बहुत सारे टाइपिंग के सॉफ्टवेयर मिल जाएंगे और इस वेबसाइट की लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, जहां से आप इजीली इस वेबसाइट को ओपन कर सकते हैं। दोस्तों टाइपिंग टेस्ट के हवाले से कोई सा भी सवाल हो, प्रॉब्लम हो या कोई सी भी कन्फ्यूज़न हो तो आप मुझे कमेंट ज़रूर कीजिएगा। उम्मीद करता हूँ कि आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़। वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और हमारे चैनल इन्फो टेक्नो वर्ल्ड को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। शुक्रिया।